टूकेन की चोंच बड़ी दिखती है, लेकिन यह बहुत हल्की होती है क्योंकि यह खोखली और केराटिन से बनी होती है। ये पक्षी ज्यादा उड़ नहीं सकते, बल्कि पेड़ों पर कूदकर आगे बढ़ते हैं। अपनी चोंच के जरिए ये शरीर का तापमान नियंत्रित कर सकते हैं। ये फल सीधे निगल लेते हैं और कभी-कभी दूसरे पक्षियों के अंडे और छोटे जीव भी खा जाते हैं। इनकी आवाज बहुत तेज होती है, जिससे ये जंगल में दूर तक संवाद कर सकते हैं। ये अक्सर लकड़हारे पक्षी के छोड़े हुए घोंसलों में रहते हैं।